आपके लिए मैं यहाँ पर काफ़ी खूबसूरत पोजेस डीपीज की कलेक्शन लेके आया हूँ, जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। काफ़ी यूनिक डीपीज एंड वॉलपेपर्स, जो कि बारिश में आप अगर फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करना चाहते हैं, या तो आप अगर पोजेस क्लिक करना चाहते हैं इस टाइप की वॉलपेपर आपको चाहिए, तो यहाँ पर आपको एक से एक बढ़कर बारिश के पिक्स देखने को मिलेंगे, जो कि आप फोटोज़ भी क्लिक जो है कर सकते हैं एंड वॉलपेपर के हिसाब से भी इन पिक्स को यूज़ कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आएंगे। चैनल पर नया है तो ज़रूर से चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।